ये ब्लूटूथ मॉड्यूल है और ये 4440 बोर्ड है और ये टेस्फार्मा है 012 का। मैं इस कैबिनेट में इसको सेट कर रहा हूँ। पहले मैं साउंड का वायरिंग कर रहा हूँ, उसके बाद मैं बेस ट्रेबल और वॉल्यूम का वायरिंग करूँगा। उसको बाद मैं ब्लूटूथ सेट करूँगा इसमें, और उसको बाद मैं इसको पावर दूंगा और बजा कर दिखाऊँगा आपको। अगर ये अच्छा लगा तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को और लाइक ज़रूर करें, और इसको अच्छा लगे तो कमेंट कर ज़रूर बताएं कैसे बज रहा हो, वो सुनकर आप ज़रूर देखें और ज़रूर बताएं।